Yes, starting. So for relieving any types of asthma, this is the first step, ear apex bleeding. तो नॉट ओनली ईयर अपेक्स, अगर हम थोड़ा इधर से और थोड़ा इधर से ब्लीड कर देते हैं तो अस्थमा वाले पेशेंट को इंस्टेंट रिलीफ मिलता है. ओके, बट नाउ वी वांट टू प्रोसीड एंड वी वांट टू गिव गुड रिजल्ट्स, लिटिल डीपर रिजल्ट्स. तो हमारा जो अगला पॉइंट होगा दैट विल बी स्टॉप अस्थमा पॉइंट. एंड वेयर इज स्टॉप अस्थमा पॉइंट? दिस इज लोकेटेड ऑन द एंटीट्रैगस. एट द, जैसे एवरेस्ट की चोटी होती है, ऐसे ही हमारा जो ये एंटीट्रैगस की जो चोटी होती है, इसके पीक पर जो पॉइंट पाया जाता है, इसको हम बोलते हैं स्टॉप अस्थमा पॉइंट. सो वी कैन पुट द निडल हियर आफ्टर डूइंग ईयर अपेक्स ब्लीडिंग. हमारे जो सिंपैथेटिक पॉइंट होता है, जैसे हम सिंपैथेटिक पर अगला पॉइंट लगाते हैं, वी कैन सी हियर दिस इज द सिंपैथेटिक पॉइंट हियर. जैसे हम सिंपैथेटिक पर अगला पॉइंट लगाते हैं तो ये हमारे पूरे सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को काम डाउन करके पैरासिम्पैथेटिक ऑन कर देता है. पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम एकदम रिलैक्स कर देता है हमारी लंग्स को, हार्ट को, स्टमक को. सो थर्ड पॉइंट विल बी अवर सिंपैथेटिक पॉइंट. अब एड्रिनल पॉइंट इज ऑलवेज हमारी हेल्प करता है फॉर एनी इमरजेंसीज. कभी क्या रहता है कि कोई व्यक्ति को बहुत स्ट्रेस, एंजाइटी, वरी के कारण भी जब उसमें अस्थमा का इन्वॉल्वमेंट होता है, तो जैसे हम एड्रिनल ग्लैंड पर पॉइंट लगाते हैं इससे एड्रिनोकोर्टिकोट्रोफिक हार्मोन रिलीज होता है. और ये हार्मोन ACTH हार्मोन वर्क फॉर द लाइक इमरजेंसीज के कारण जब एड्रिनल फटीग हो जाता है, बिकॉज एड्रिनल ग्लैंड इमरजेंसी में काम करती है, बट वी आर यूजिंग एड्रिनल ग्लैंड अगेन एंड अगेन, एड्रिनल फटीग हो जाती है. तो व्हेन वी स्टिमुलेट एड्रिनल ग्लैंड इट इज वेरी वंडरफुल. एंड मैं आपको कहना चाहूंगा कि अगर आपको पूरे कान में एक ही पॉइंट यूज करना हो तो बस सिंगल एड्रिनल पॉइंट भी कभी कभी बहुत अच्छा काम करता है फॉर अस्थमा. दिस इज सो वंडरफुल पॉइंट. फिर हम देखते हैं एड्रिनल ग्लैंड इज एंडोक्राइन ग्लैंड, और एंडोक्राइन पॉइंट भी हम ऐड करके एड्रिनल के इफेक्ट को एनहेंस करते हैं. तो जैसे हम एंडोक्राइन और एड्रिनल ग्लैंड दोनों पॉइंट लगाते हैं, ये दोनों मिलके ही इस प्रॉब्लम को अरेस्ट कर लेते हैं. मैंने कई पेशेंट को सिर्फ इन दोनों पॉइंट पर जो ईयर निडल लगा के, जो ईयर सीड और ईयर निडल आती है वो लगा के ठीक होते हुए देखा है. ओके, अवर वी नो दिस इज अवर एलर्जिक एरिया, वी नो दिस इज एलर्जिक एरिया इन स्कैफोल्ड फोसा 5. ये एरिया जो हमारा है डार्विन ट्यूबरकल के ठीक नीचे है. ये एनी एलर्जिक प्रॉब्लम्स लाइक एलर्जिक अस्थमा, एलर्जिक स्किन प्रॉब्लम्स पर काम करता है. सो दिस विल बी अवर नेक्स्ट पॉइंट. एंड वी नो जब भी किसी को अस्थमा की प्रॉब्लम होती है तो उसकी श्वास नली या ब्रोंकाई स्पाज्म में चले जाते हैं, तो वी कैन यूज दिस ब्रोंकस पॉइंट. वी कैन सी दिस इज द ब्रोंकस पॉइंट. ये हमारा इंफ्राकॉन्चा है. इंफ्राकॉन्चा में ये इंफ्राकॉन्चा 1 2 3, इंफ्राकॉन्चा 4. तो 4 और 5 के जंक्शन पर यहाँ पर ब्रोंकस पॉइंट होता है. सो वी कैन पुट 2 needles here to cover the bronchus. So in that way we can use, okay, the most important point is coronary subcortex. The location will be the same. We can see here, this is the point of coronary subcortex. I am using triangle because this is hidden inside. This coronary subcortex point is very effective and this is hidden inside. जहां पर हमारा, because this is, we know this is our tragus, which is, this is our antitragus जो हमारे ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है. ये है एंटीट्रैगस 1. इसके ठीक पीछे की वॉल जिसे हम बोलते हैं कॉन्चावल 1, वहां पर ये पॉइंट पाया जाता है. द नेम ऑफ दिस पॉइंट इज कोरोनरी वेस्कुलर सबकॉर्टेक्स. इट इज द सेम पॉइंट लाइक वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर, सबकॉर्टेक्स. तो ये हमारे पूरे सर्कुलेशन को और स्पेशली ये 3 पार्ट को कवर करता है सबकॉर्टेक्स, एज आई टोल्ड यू अर्लियर. चेस्ट कैविटी, एब्डोमिनल कैविटी एंड ब्रेन. तो चेस्ट कैविटी में लंग्स और हार्ट को रिलैक्स करने का पूरा जिम्मेदारी इस कोरोनरी वेस्कुलर सबकॉर्टेक्स की है. दिस इज द पार्ट ऑफ द ब्रेन. So with the use of these simple protocol, we can work very nicely for the asthma, very nicely. But the most important part, if you want to arrest asthma immediately, ear apex bleeding. If you want permanent cure, then never forget adrenal gland and endocrine gland. And if you want very deeper level effect, then add coronary vascular subcortex. It is the part of nervous system to relax our heart and lungs. So in that way, अगर आपको सिर्फ एक पॉइंट चूज करना हो तो आप क्या करिए,
ईआरएफएक्स को ब्लीड करके सिर्फ एड्रिनल ग्लैंड का पॉइंट लगा दीजिए तो भी अस्थमा वाले पेशेंट को फायदा मिलता है. But if you use whole protocol, then it is very wonderful. Okay. So now I am unmuting you if you have